दिखाता हूँ। सैंडिंग मशीन ये चल रही है, यहाँ पर माल की सैंडिंग होती है। इस प्रकार सीट निकलती है सैंडिंग से। ये पन्नी मशीन लगी है, ये पूरा माल रखता है। ये हमारा पैक हुआ माल है। माल को रैंक में डाला जा रहा है। करो करो, बैठ गए हो, जल्दी जल्दी फटाफट डालो रैंक में माल।